सुपरमैन बनना चाहते हैं मोहन भागवत का बयान आया बोले तो मोहन भागवत का बयान आया कि प्रगति करने का कोई अर्थ नहीं है लेकिन लोग सुपरमैन बनना चाहते हैं उसको लेके कांग्रेस की तरफ से भी कुछ बातें हुई के ईसाई देखिए अभी मोहन भागवत जी जो है सरसंग चालक को आदरणीय व्यक्ति है आजकल जब चुनाव का निर्णय हुआ है और मोदी जी के अल्पमत की सरकार दिल्ली में बैठी है तब से मोहन जी बहुत सी बातें बहुत ही बेबाकी से बोल रहे हैं अब ये सुपरमैन सुपरमैन कौन है मोहन जी के मन में विष्णु के अवतार कौन है या जिस तरह से कहा गया क्या नॉन बायोलॉजिकल व्यक्ति कौन है ये पूरा देश जानता है तो भागवत साहब ने खुलकर बोलना चाहिए इस देश में जो हो रहा है अभी भी अल्पमत की सरकार होने के बावजूद वो देश के लोकतंत्र के लिए और संविधान के लिए ठीक नहीं है इस देश में कॉमन मैन ही सुपरमैन है और एक ने अपने आप को भगवान समझने वाले लोगों को बहुमत से दूर रखा तो मैं मानता देश का मतदाता कॉमन मैन सुपरमैन सुपरमैन भगवान एक, सुपर एक व्यक्ति है जी स्वतःला विष्णूचा तेरावा अवतार समजते एक व्यक्ती आहे देशात तिला असं वाटतं की प्रभू श्रीराम यांचं बोट धरून मीच त्यांना अयोध्याच्या राम मंदिरात घेऊन गेलोय ते नसते तर अयोध्येत राम भगवान राम यांची प्राणप्रतिष्ठा झालीच नसते एक व्यक्ती आहे या देशात ती स्वतःला सुपरमॅन समजते एक व्यक्ती आहे या देशात जी स्वतःला नॉन बायोलॉजिकल पद्धतीनं अजैविक पद्धतीनं जन्माला आलो म्हणजे मला वरून देवानं जन्माला घातलं अशा पद्धतीनं लोकांना भ्रमित करते एक व्यक्ती आहे या देशात जी सांगते रशिया आणि युक्रेनचं युद्ध मीच थांबवलं पण ती व्यक्ती मणिपूरचा हिंसाचार आणि जम्मू काश्मीरमधला हिंसाचार थांबू शकत नाही मला असं वाटतं त्याच व्यक्तीविषयी मोहनराव भागवत बोलले आहेत काही लोक स्वतःला सुपरमॅन समजतात पण या सुपरमॅनच्या पायाखालची सतरंजी बहुमताची या सामान्य माणसानं खेचून घेतली तो कॉमन मॅन हाच सुपरमॅन आहे असं आम्ही मानतो तरीही मोहनराव भागवत यांनी जे मत व्यक्त केलेलं आहे त्याच्यावर चिंतन देशाने केलं पाहिजे भारतीय जनता पक्षानेही केलं पाहिजे रेल्वेचा अपघात झाल्यामुळे आतापर्यंत रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव यांनी सूत्र हातात घेतल्यापासून ही अपघातांची मालिका सुरूच आहे आणि आतापर्यंत सव्वा तीनशे प्रवासी या अपघातात मरण पावलेले आहेत सव्वा तीनशे हा आकडा अत्यंत गंभीर आहे तुम्ही बुलेट ट्रेन आणताय तुम्ही मेट्रो ट्रेन आणताय तुम्ही सुपरफास्ट ट्रेन आणताय पण सामान्य जनताच्या लोकल लोकल ट्रेनमधून किंवा ज्या पॅसेंजर एक्सप्रेसमधून प्रवास करते ती सिग्नल यंत्रणा ती रूळ बरं का या संदर्भात सरकार काही करायला तयार नाही तुम्ही बुलेट ट्रेनचा दिखावा करताय त्यासाठी प्रचंड पैसे खर्च करताय पण सामान्यांचं जीवन जे आहे जे लोकल ट्रेनमधनं प्रवास करतात त्या पॅसेंजर ट्रेनमधनं प्रवास करतात सन्दर्भ सरकार कड़े को योजना नहीं रेलवे सुधा तना श्रीमतान सालवाये है ये सरकार डी रेल है जब से ये नए रेलवे मंत्री ने अपना पदभार संभाला है फिर एक बार और पहले भी तब से उनके कार्यकाल में जो अपघात हुए हैं एक्सीडेंट हुए हैं उसमें तीन सौ से ज़्यादा लोगों की या पैसेंजर्स की मौत हुई ये बहुत बड़ा आंकड़ा है गंभीर है आप बुलेट ट्रेन लाना चाहते हैं हाँ आप मेट्रो ट्रेन सुपरफास्ट ट्रेन ऐसी बहुत बड़ी योजना आपकी है लेकिन सिग्नल सिस्टम या रेलवे की जो लाइन्स है जिसमें मरम्मत की जरूरत है उसके आपका आपका ध्यान नहीं है

आंकड़े में कोई दम नहीं है तीनों पार्टी प्रमुख पार्टी है वो अपने अपने सीटों का असेसमेंट कर रही है महाराष्ट्र में टू एटीट सीट है सभी पार्टी को अधिकार है कि पूरे सीटों के ऊपर अपनी ताकत क्या है हम कहाँ लड़ सकते हैं उस बारे में असेसमेंट करके फाइनली जब हम तीन एक साथ बैठेंगे तो सीट का आदान प्रदान होगा सूचना तो आपकी पार्टी की देखिए उस बारे में कोई निर्णय नहीं हुआ है लेकिन हमेशा मुंबई शिवसेना का गढ़ रहा है यहाँ की मुंबई महानगर पालिका हो यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा सीटें विधानसभा की और लोकसभा की हम जीतते आए हैं तो जरूर जैसे विदर्भ में कांग्रेस को ज़्यादा सीटें मिलती है पश्चिम महाराष्ट्र में राष्ट्रवादी कांग्रेस पवार साहब को ज़्यादा सीटें मिलती है अपना अपना गढ़ होता है अपना अपना प्रभाव होता है तो मुंबई को करने शिवसेना का प्रभाव हमेशा रहा है तो उस हिसाब से सीटों का बंटवारा आगे हो जाएगा